हेलो गाइस, वेलकम टू सीजी डूड। सो दिस इज द फाइनल पार्ट ऑफ ब्लेंडर लोगो मॉडलिंग। तो इस पार्ट में हम इसमें टेक्सचरिंग करने वाले हैं। ओके गाइस, सो शुरू करते हैं। तो करना क्या है, पहले हमें इसको, जो विंडो है आपको दिख रहा है, इस विंडो को हम स्प्लिट करते हैं टू पार्ट में। इस प्रकार से स्प्लिट नहीं करेंगे हम। ओके, स्प्लिट किया मैंने इसको। अब जो ये वाला पार्ट है, ऊपर वाला, सॉरी जो नीचे वाला पार्ट है, इसको मैं बना दूंगा। यहाँ पे आइए आप, यहाँ पर हम इसको करेंगे सिलेक्ट नोड एडिटर। ओके, तो इसी पार्ट में हम क्या करते हैं, टेक्सचरिंग करते हैं। ओके, तो हम करते हैं सिलेक्ट किसी एक को, बाहरी वाले को करते हैं सिलेक्ट। ये आर जैसा दिख रहा है आपको, इसे मैंने सिलेक्ट किया। और यहाँ पर दिख रहा है आपको ये न्यू पे क्लिक करते हैं। देख रहे हैं आप कि इसका थोड़ा कलर चेंज हो चुका है, व्हाइट में आ चुका है। अब क्या करना है हमें, पहले एक और हम काम करते हैं, यहाँ पर थोड़ा लाइटनिंग करते हैं। ठीक है, देखो अगर मैं जाता हूँ यहाँ पर, अगर आपको देखना है कि आप जो भी यहाँ पे काम कर रहे हैं, टेक्सचरिंग कर रहे हैं, जो भी आपने यहाँ पर मटेरियल डाला है इसको, वो यहाँ पर दिखे, तो हमें जाना होगा यहाँ पर, यहाँ पे आइए और यहाँ पर जाइए रेंडर व्यू में। ओके, और देख रहे हैं आप कि अभी ये ब्लैक दिख रहा है। ब्लैक इसलिए दिख रहा है क्योंकि अभी क्या है, हमने अभी सेट नहीं किया है लाइटनिंग। ओके, तो लाइटनिंग के लिए हमें करना क्या होगा, शिफ्ट ए, और हम चलते लैंप में। ओके, लैंप में हम लेंगे यहाँ पर एरिया लैंप। ओके, तो थोड़ा मोड़ते हैं इस प्रकार से और उसको थोड़ा ड्रैग करते हैं ऊपर की ओर। ओके, तो ये होगी लाइटनिंग हमारी। दो लाइटनिंग करते हैं फिक्स, शिफ्ट डी फॉर डुप्लीकेट, और एक ड्रैग कर देते हैं इस ओर हम, और इसको मोड़ देते हैं इस प्रकार से। ओके, इस प्रकार से मोड़ते हैं हम ये। ठीक है, देखते हैं अभी यहाँ पर चाह के देख रहे हैं हम रेंडर व्यू में, तो देख रहे हैं आप अभी हम पूरा दिख रहा है। ओके, तो हमने क्या किया, सिलेक्ट किया बाहर वाले को, और यहाँ पर गए हम रेंडर में, और यहाँ पर हम शुरू करते हैं अब इसकी टेक्सचरिंग। ओके, अभी इसको, ठीक है, इसको डिफ्यूज BSDF को आप रिमूव कर लो, X फॉर डिलीट, और शिफ्ट A, और यहां पर जाते हैं हम शेडर में। यहां पर हम गए प्रिंसिपल BSDF। ओके, इस प्रकार दिखेगा आपको, और यहां से क्या करना है आपको, इसे लिया और यहां पे कनेक्ट कर दिया, ज्वाइन कर दिया इसको। ठीक है, अब ब्लेंडर में जो लोगो में जो आउटलाइनिंग होती है, इसका रंग कैसा होता है, यहां देखते हैं हम, सेट करते हैं ये कलर, बेस कलर के लिए, और यहां पे हम वो सेट कर दिया इस प्रकार से ये। ओके, तो ये देखो ये रंग हमारा आ चुका है यहाँ पर। अभी हम देख रहे हैं यहाँ पर कि हमें इसको करना है मेटालिक, जो आपको दिख रहा है मेटालिक, इसको पूरा ऑन कर दो, इस प्रकार से ड्रैग कर दो पूरा। ओके, और क्या करना है, अब क्या करना है, थोड़ा यहाँ पर ये जो दिख रहा है आपको रफनेस, इसको थोड़ा कंट्रोल करते हैं। रफनेस, इससे क्या होता है कि मेटालिक में जो शाइनेस होती है, चमक, वो बढ़ जाती है। देख रहे हैं आप, अगर इसको रफनेस को बढ़ा दूंगा तो इसकी जो चमक है कम हो जाएगी, इसको बढ़ाता हूं तो, कम करता हूं तो बढ़ेगी। देखो, ओके, इनफ है, इतना काफी है। ओके, अब इसे करना है अंदर वाले को। यहां पे जाते हैं हम पहले सॉलिड में, उसे करते हैं सिलेक्ट इस वाले को। ठीक है, सिलेक्ट किया इस वाले को, इस वाले को देख सकते हैं। ओके, ठीक है, और फिर से हम यहाँ पे आए न्यू में,
और इसको हमने डिफ्यूज को यहाँ से रिमूव कर दिया एक्स से। ओके, तो शिफ्ट ए, और फिर से हम चलते हैं शेडर में और यहाँ पे आए हम प्रिंसिपल BSDF। ओके, और इसे कर दिया कनेक्ट यहाँ से इसको। एक बार देखें इसको दिखता कैसा है। यहाँ पे जाइए आप, इसे करिए रेंडर में ऑन कर दीजिए, अब देख रहे हैं आप। ओके, इसे भी कर सकते हैं मेटालिक। हम इसको कर दो ऑन, मेटालिक को 1 कर दो। 1 नहीं करना तो पूरा ये ब्लैक हो जाएगा। ठीक है, इसको ठीक है, इतना काफ़ी है अभी के लिए। इसको हमें वाइट करना है ना। ओके, तो रफनेस को हम बढ़ाते हैं। कुछ अंतर नहीं पड़ रहा भाई, क्या हो गया? देखते हैं अभी किसको सिलेक्ट किया हमने। सिलेक्ट इसको किया। ओके, ठीक है, चलते हैं रेंडर में। अब देखते हैं कुछ कहाँ पर कमी है। ठीक है, इसको थोड़ा बढ़ाते हैं भाई, देखते हैं। पूरा वाइट है, पूरा वाइट कर लो। और यहाँ पर रफनेस ये एक बार देखते हैं यहाँ पर क्या हो कुछ। ठीक है, इतना अभी के लिए इतना ठीक है। एक काम करते हैं, चलते हैं फिर से सॉलिड में, करते हैं सिलेक्ट इस अंदर वाले को। ठीक है, और यहाँ पर फिर से करते हैं न्यू, और इसे उड़ा देते हैं एक्स से, और शिफ्ट ए, शेडर और प्रिंसिपल BSDF। ओके, और कनेक्ट किया इसको इससे, यहाँ से ग्रीन टू ग्रीन। ओके, सरफेस में करना आपको। और देखते हैं इसको क्या हुआ है यहाँ पर रेंडर में जाकर। और ये जो होता है ये नीला होता है, तो यहाँ पर जाकर इसको नीला कर दीजिए। नीला करते हैं भाई, नीला। ओके, अभी दिख रहा है कि ये इतना सुंदर नहीं दिख रहा है। इसको हम करते हैं थोड़ा, इसकी जो स्पेक्युलर है थोड़ा ऑन कर देते हैं हरा। ओके, और इसकी मेटालिक थोड़ा बढ़ा देते हैं। अब देख रहे हैं, अब कुछ चमक आ रही है इसमें। ओके, अब इसको करते हैं सिलेक्ट इस वाले को, और कुछ ट्विकिंग करते हैं यहाँ पर कि वाइट क्यों नहीं हो रहा है ये। देखते हैं एक बार। अच्छा, लाइटनिंग कम है, एक बार लाइटनिंग कम है, लाइटनिंग बढ़ाते हैं एक बार के लिए। लाइटनिंग की जो अमाउंट है उसको हम बढ़ाते हैं। तो करते हैं सिलेक्ट इसी वेग को, और हम यहाँ पे आते हैं प्रॉपर्टी एडिटर में। ओके, तो ये देखो सिलेक्ट हो गया लाइटनिंग का। और हम यहाँ पर आते हैं, इसको करते हैं जो ये आपको दिख रहा है, स्ट्रेंथ को बढ़ाते हैं। हम स्ट्रेंथ को थोड़ा बढ़ाते हैं। पहले यहाँ पर इसको एक बार कर देते हैं रेंडर व्यू में, उससे हमें लगेगा पता। अब देखो, दिख रहे हैं आप, ये पूरा वाइट हो गया है। बढ़ाते हैं और ओके, थोड़ा बढ़ा दो वाइटनेस भी यहाँ से। ठीक है, ओके, तो इतना हो गया। अभी इतना खास नहीं लग रहा है। इसको थोड़ा खास लगने के लिए कुछ हमें और कुछ करना होगा। एक काम करते हैं हम यहाँ पर, एंड गो टू सॉलिड व्यू, और इसे करते हैं सिलेक्ट बाहर वाले को, और करते हैं टैब टू एडिट मोड। ओके, करना क्या है, हम करते हैं सिलेक्ट, गो टू फेस सिलेक्ट मोड, एंड ऑल्ट शिफ्ट सिलेक्ट एंड सिलेक्ट। ओके, और यहाँ पर भी हम इसको स्प्लिट करते हैं, इसको विंडो को यहाँ से, और जो ये वाला विंडो इसको बनाते हैं हम UV इमेज एडिटर। ओके, अब क्या करते हैं, सिलेक्ट करते हैं इसको, और U अनरैप। ओके, तो देखो हमने UV अनरैप कर दिया यहाँ पर। ठीक है, और थोड़ा स्केलिंग करते हैं। ओके, यहाँ पर जो ये जो UV है इसकी स्केलिंग हो चुकी, स्केलिंग करनी है, तो SY की ओर करते हैं स्केलिंग, ऊपर की ओर। ओके,
और इसको थोड़ा ड्रैग करते हैं ऊपर की ओर इस प्रकार से, और यहां पर हम क्या करते हैं, एक इमेज लेके आते हैं। ओके, एक हम इमेज लेके आते हैं, इमेज देखते हैं। उससे पहले हमें यहां पर एक और काम करना होगा, यहां पर ठीक है, इसको ड्रैग करते हैं और यहां पर हमें प्लस और न्यू, ओके, और न्यू हो गया, यहां पर ये न्यू में आ जाइए आप, और यहां पर आइए इसके बाद नोड एडिटर में, इसको यहां पर डिफ्यूज को यहां से हटाइए, एक्स और शिफ्ट ए, फिर से वही प्रिंसिपल BSDF, और इसको यहां से कनेक्ट कीजिए सरफेस से। ओके, और यहां पर हमें क्या करना है, एक और काम करते हैं, शिफ्ट ए और चलते हैं टेक्सचर में और लिखते हैं यहां पर हम इमेज टेक्सचर। ओके, और क्या करना है, इसको कलर को करते हैं इससे पीले से। ओके, तो आपको दिख रहा है यहाँ पर जो कलर की जो इंडिकेशन होती है ये बताती है कि इसको किससे कनेक्ट करना है, ठीक है ना। तो हमने क्या किया, जो यहाँ पर था येलो को हमने येलो से कनेक्ट किया है, उसी प्रकार से हम देख सकते हैं यहाँ पर ग्रीन से ग्रीन को किया है, जबकि हमें करना है सरफेस को यहाँ पर। ओके, वॉल्यूम वाला अलग होता है। ओके, और क्या करते हैं, हम यहाँ पे निकालते हैं इमेज, ओपन इमेज करते हैं, चलते हैं हम डेस्कटॉप में साइकिल, और देखने के लिए हम ये यूज करते हैं, और चलते हैं हम देखते हैं, मैंने एक टेक्सचरिंग बनाई रखी है एक, देखो ये वाली। ओके, ऑन करते हैं इसको, यहाँ पर भी हमें ऑन करना पड़ेगा, इसको ऑन किया हमने। अभी कुछ इसकी अलाइनमेंट अच्छी नहीं है, हमें क्या करना है कि इसको जो हमारा यूवी था यहाँ पर, ये यूवी, इस यूवी को हम इसके ऊपर लेके आते हैं। ओके, पहले क्या किया, सिलेक्ट किया और इसको ऊपर लेके आ गया इस प्रकार से, ठीक है। इसको अलग से करते हैं भाई, इसको अलग से करते हैं, थोड़ा स्केलिंग कर लेते हैं ऊपर की ओर, SY और SX, ठीक है। इस प्रकार से थोड़ा ऊपर ले जाओ उसको और स्केलिंग करो SY की ओर, इनफ। इसको भी करते हैं हम स्केलिंग अभी, इसके ऊपर हम L रखते हैं, कर्सर रखकर और L प्रेस करते हैं, तो इससे क्या होता है कि पूरा ये सिलेक्ट हो जाता है। ओके, थोड़ा मोड़ते हैं इसको यार, R फॉर रोटेशन हल्का सा, और थोड़ा सा ड्रैग करते हैं ऊपर की ओर, G, इसको ऊपर ले गए, और स्केलिंग देख रहे हैं हम, इस ओर थोड़ा बाहर जा रहा है यहाँ पर ये। ओके, तो हमें इसको जो UV है ये वाला, इसको पूरा फिट करना है। ओके, तो क्या करते हैं, SX, इस प्रकार से हमने इसको श्रिंक कर दिया, और थोड़ा ड्रैग करते हैं इस और स्केलिंग करते हैं Y की ओर, S और Y, इस प्रकार से। ओके, SY, ठीक है। नाउ गो टू ऑब्जेक्ट मोड, और यहां पर करते हैं हम सिलेक्ट फिर से रेंडर व्यू में। ओके, अभी कुछ नहीं दिख रहा आपको, क्यों? क्योंकि हमने यहाँ पे असाइन नहीं किया है। ओके, अगेन गो टू, देखते हैं यहाँ पर हम चलते हैं, हम फिर से ऑब्जेक्ट मोड में, एडिट मोड में, और उसको करते हैं असाइन, यहाँ पर असाइन। ओके, और देखें, देखते हैं, अभी देख रहे हैं आप, इट्स ब्यूटीफुल। ओके, देख रहे हैं आप, ठीक है। अभी लाइटनिंग अच्छी नहीं है, फिर से लाइटनिंग करते हैं, अभी इसकी लाइटनिंग थोड़ा बढ़ाते हैं भाई, लाइटनिंग थोड़ी कमजोर है। एंड गो टू सॉलिड व्यू, और ये जो दिख रहा है आपको उसको डबल कर देते हैं भाई, शिफ्ट D, और इसको रोटेशन देते हैं R, इस प्रकार से थोड़ा ड्रैग करते हैं पीछे की ओर। अब देखें क्या होता है, शिफ्ट Z से भी हम कर सकते हैं, तो देख रहे हैं हम अब। ओके, तो ये देख रहे हैं आप, दिस लुक्स नाइस। ओके,
ओके, और थोड़ा इसको स्केलिंग कर दो। तो देखो जी, ये बन गया हमारा ब्लेंडर का लोगो अल्टीमेट में। ओके गाइस, दिस इज अ फाइनल रिजल्ट ऑफ आवर ब्लेंडर लोगो एंड टेक्सचरिंग। तो नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे यूवी अनरैपिंग क्या होता है। हालांकि अभी थोड़ा आपको आइडिया मिला होगा कि यूवी अनरैपिंग कैसे की हमने यहाँ पर, ठीक है। अभी डिटेल में जाने के लिए हम नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे इसके बारे में। ओके गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग।